नमस्कार दोस्तों, माई जी टेक्निकल यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि यदि आपका भी स्पीकर काम नहीं कर रहा है, आवाज़ नहीं आ रहा है स्पीकर से, तो आप कैसे इसको रिपेयर करेंगे। तो इसमें देख रहे हैं एक ट्यूटर दिया है छोटा सा, इसके लिए अलग से वायर निकाला गया है। और उसके बाद में ये जो है बूफर के लिए है, इसका जो है इसका भी कनेक्शन दिया गया है। तो ट्यूटर का कनेक्शन अलग है और बूफर का कनेक्शन अलग है। तो ये जो स्पीकर है, स्पीकर से साउंड नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले हम इसको चेक करके आप लोगों को दिखा देते हैं। तो दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप यदि मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, लाइक कर देना। और मेरा वीडियो यदि अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना। तो दोस्तों यहाँ डीसी टेस्टर के मदद से हम स्पीकर को रिपेयर करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, डायरेक्ट यहाँ कॉइल से जो दोनों वायर जो आया हुआ है, दोनों पॉइंट पर हम इस तरह से चेक करेंगे। टेस्टर जलना चाहिए, यदि यह स्पीकर सही रहेगा तो टेस्टर बिल्कुल जलेगा। और यहाँ पर टेस्टर जो है नहीं जल रहा है। और यहाँ जो कनेक्शन अंदर कॉइल में गया है तो उसको भी देख लेना है। यहाँ से जो वायर गया है बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर मेरे पास एक नया स्पीकर है, इसको हम थोड़ा सा चेक करके आप लोगों को दिखा देते हैं। बिल्कुल नया है। तो इस तरह से डीसी टेस्टर जलना चाहिए। इस तरह से, जिस तरह से अभी डीसी टेस्टर जल रहा है, यदि स्पीकर सही रहेगा, स्पीकर का कॉइल यदि सही रहेगा तो डीसी टेस्टर जलेगा। यहाँ पर देख रहे हैं इसका जो कॉइल है, कॉइल से यानी कि जो कनेक्शन आया रहा है वो बिल्कुल ख़राब है। तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होगा, कहीं ना कहीं फॉल्ट होगा, इसलिए यहाँ पर डीसी टेस्टर नहीं जल रहा है। तो यहाँ से जो कनेक्शन अंदर गया है, देख रहे हैं ट्यूटर पर गया है और दो कनेक्शन बूफर के कॉइल पर गया है। तो यहाँ से जो कनेक्शन अंदर जा रहा है उसको हम देख लेंगे। बीच में क्या होता है कि ये वायर भी ओपन होने की वजह से काम नहीं करता है। तो एक अंदर से कनेक्शन गया है यहाँ से, और अंदर अंदर यहाँ पर ट्यूटर के लिए आया है। दूसरी तरफ भी उसी तरह से है। तो हम क्या करेंगे कि दोनों जो अंदर से कनेक्शन निकला हुआ है, दोनों कनेक्शन को हम क्या करेंगे कि पहले हम चेक करेंगे दोनों साइड। तो इस तरह से हम ब्लेड के मदद से थोड़ा सा जो कॉइल के अंदर से जो वायर आ रहा है तो उसको हम स्क्रैच करके देख लेंगे। यहाँ से हम चेक कर लेंगे। देख रहे हैं दोनों वायर दिख गया। अब क्या करेंगे कि डीसी टेस्टर के मदद से हम जो मेन कनेक्शन जो जा रहा है स्पीकर पर, उसको हम चेक कर लेते हैं। यहाँ से कनेक्शन जा रहा है, तो हो सकता है यहाँ से वायर भी ख़राब हो। तो वायर तो बिल्कुल सही होना चाहिए, इसलिए कि हम डायरेक्ट कॉइल पर लगाकर चेक किए थे। तो यहाँ एक पॉइंट बता रहा है, दूसरे साइड पर भी बता रहा है। देख रहे हैं ये जो कनेक्शन है बिल्कुल सही है, इसका वायर जो है बिल्कुल सही है। अब चलिए कॉइल पर जो कनेक्शन जा रहा है उसको हम चेक करते हैं। यहाँ इस तरह से चेक करेंगे। देख रहे हैं डीसी टेस्टर जल रहा है इधर से, यानी कि कनेक्शन जा रहा है कॉइल पर। उसी तरह से दूसरे साइड से भी हम चेक करेंगे। तो दूसरे साइड से देख रहे हैं डीसी टेस्टर नहीं जल रहा है। इसका मतलब है कि अंदर से जो वायर कॉइल पर जा रहा है वायर कहीं ना कहीं ख़राब होगा, ओपन होगा। तो चलिए यहाँ पर और साफ़ करके हम देख लेते हैं, एक बार और चेक कर लेते हैं। देख रहे हैं नहीं आ रहा है। यहाँ से जो वायर कॉइल पर जा रहा है वो वायर जो है कहीं ना कहीं ख़राब होगा। अब वायर चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे कि सोल्डिंग आयरन की मदद लेंगे, और यहाँ पर जो सोल्यूशन देकर चिपकाया गया है तो उसको थोड़ा सा हीट करके गर्म, इस वायर को हम यहाँ से हम लगाएंगे। तो चलिए यहाँ पर हम यहाँ तक कनेक्शन निकाल दिए। वायर को थोड़ा सा लूज रखना है, पूरा टाइट नहीं रखना है। और जो पहले वाला वायर है उसको उसी तरह से रहने देंगे। इस पर हम दूसरा एक और वायर लेकर इस पर अच्छी तरह से सोल्डिंग कर लेंगे। तो यहाँ जो अंदर कॉइल से जो कनेक्शन आ रहा है हल्का सा छोटा पड़ रहा है, तो उस पर हम क्या करेंगे कि एक अलग से वायर का टुकड़ा लेंगे और उस पर कनेक्शन कर लेंगे। चलिए इसको पहले काट कर हटा लेते हैं। उस पर सोल्डिंग करके वायर को थोड़ा सा लंबा कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम सोल्डिंग कर लिए। सोल्डिंग करने के बाद में लंबा हो गया।
अब जो अंदर से हम वायर निकाले हैं उस पर 2 लपेड़ा इस तरह से लपेट कर इस पर भी हम अच्छी तरह से सोल्डिंग कर लेंगे। चलिए अच्छी तरह से सोल्डिंग कर लिए। अब इस वायर को काट कर हटा लेना है। यहाँ तो हो गया। अब चलिए हम क्या करेंगे कि डीसी टेस्टर से चेक करके देख लेते हैं कनेक्शन सही हुआ है कि नहीं हुआ है। यहाँ देख रहे हैं डीसी टेस्टर जल रहा है। अब दोनों पॉइंट पर हम रखेंगे तो यहाँ देख रहे हैं बतला रहा है। तो इसका जो कनेक्शन था बीच में ओपन होने की वजह से स्पीकर नहीं बज रहा था, यहाँ तक भी कनेक्शन आ गया। तो सोल्यूशन इस पर लगाकर 1-2 घंटा के लिए हम छोड़ देंगे सूखने के लिए। तब तक इसको हम चेक करके आप लोगों को दिखा देते हैं। चलिए हो गया। यह स्पीकर का वायर है, दोनों पॉइंट पर हम लगाकर चेक करके आप लोगों को दिखा देते हैं। देख रहे हैं दोस्तों स्पीकर से आवाज़ बज रहा है। तो दोस्तों इसी तरह से स्पीकर जो है रिपेयर किया जाता है, डायरेक्ट पेपर नहीं कबारा जाता है। बहुत सारे लोग होते हैं कि क्या करते हैं, इसका पेपर स्पाइडर जो होता है पूरा कबार कर हटा देते हैं। तो कितना आसानी से रिपेयर हो